ये लो अनाया, कुरकुरे चिप्स खा लो। नहीं पापा, मैं तो रोटी खाऊंगी। ये लो अनाया, फ्रूटी पी लो। नहीं दीदी, मैं तो दूध पीऊंगी। आज अनाया फोन देखते हैं। नहीं दीदी, मैं तो पढ़ाई कर रही हूँ। ओहो, भगवान ऐसी बेटी सबको दे। पापा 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 उठो। जल्दी से मेरे लिए पिज्जा और कोल्ड ड्रिंक लाओ।